हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल में। मेरा नाम है आज़म, आप देख रहे हैं टेक एंड ट्रिक्स विद आज़म। तो दोस्तों, बिना वक्त गवाए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, साउंड इफेक्ट्स फ्री में डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है विडमेट, जो आपको प्ले स्टोर में नहीं मिलेगी। तो सिंपली आप कोई भी ब्राउज़र, क्रोम, यूसी ब्राउज़र, किसी भी ब्राउज़र से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, मगर प्ले स्टोर से नहीं। तो चलिए हम पहले तो दोस्तों ये है एप्लीकेशन। तो दोस्तों पहले हम इसको ओपन करेंगे। तो दोस्तों जैसे आप ओपन करेगा आपको ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली सर्च कोई भी साउंड इफेक्ट्स का नाम लिखना है। दोस्तों जैसे हम लेते हैं कोई भी स्लैप साउंड इफेक्ट, आपको यहाँ पर लिखना होगा स्लैप साउंड इफेक्ट। दोस्तों जैसे ही आप ये लिखोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर बहुत सारे ये आएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमें सिंपली डाउनलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे हम वहाँ पर क्लिक करेंगे, सेम क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों अगर आप वीडियो में कोई 360p, 240p, 144p आप अगर किसी में क्लिक करते हैं तो दोस्तों ये वीडियो की क्वालिटी में डिजर्व करता है। तो आपको वहाँ से कुछ नहीं करना है, क्योंकि ये वीडियो डाउनलोड हो जाएगा, हमें सिर्फ साउंड करना है। तो आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको MP3 पे क्लिक करके उसे डाउन। तो दोस्तों ये बोल रहा है टास्क एग्जिट, मैंने पहले से ही डाउनलोड कर लिया। तो दोस्तों जैसे ये आप इसको डाउनलोड कर लेंगे तो आपको यहाँ पर डाउनलोड ऑप्शन में जाना होगा साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों देखिए, तो दोस्तों ये था साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों आप बहुत और साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा।